आज का वीडियो सोनी का मॉडल नंबर KDL-40EX650 मॉडल के बारे में। इसमें ग्रीन इंडिकेटर फ्लैश कर रहा है, मतलब ऑन इंडिकेटर है, ये फ्लैश कर रही है, इसमें और आगे कुछ भी नहीं है। प्रॉब्लम चेक करने के लिए कहाँ पर है, हम सभी सप्लाई चेक कर रहे हैं मदरबोर्ड की। 1.2 वोल्ट यहाँ मदरबोर्ड पे ओके है, यहाँ 5 वोल्ट ओके है, 1.5 वोल्ट रैम सप्लाई ओके है, 3.3 वोल्ट ओके है। वोल्टेजेस चेक कर लेने के बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप है, या तो ये सॉफ्टवेयर रिलेटेड है या हार्डवेयर, मतलब प्रोसेसर में ड्राई सोल्ड है। उसके लिए हम प्रोसेसर की रीफ्लो करने वाले हैं। यहाँ पर मैंने मैजिक सोनी करके एक प्रोफाइल बना रखी है, जो कि मैंने स्पेशली इस तरह की प्रोसेसर के लिए बनाई है, जो कि बहुत ड्राई होती है। तो हम इसकी रीवर्क करेंगे इस BGA मशीन पर। बहुत मेहनत से ये प्रोफाइल बनाई मैंने। सेगमेंट 1 टू सेगमेंट 5 मैंने ये प्रोफाइल सेटिंग जो रखी है वो 165 डिग्री से 265 डिग्री के बीच में मैंने अलग अलग टेम्परेचर सेट किया हुआ है, दोनों ही टॉप और बॉटम नोजल के लिए। इसी पर हम हीट करने वाले हैं, इसी प्रोफाइल पर। मशीन की जो हीटिंग प्रोसेस है 5 सेगमेंट की ये हो चुकी है। अब ये ठंडा हो रहा है, ये कूलिंग एयर के लिए जो ब्लोअर है ये ऑन हो चुका है। मोड को ऑन कर लेते हैं। यहाँ पर इंडिकेटर लाइट अभी ब्लिंक कर रही है, 5 टाइम ब्लिंक में जा रहा है। दैट मीन्स ये पैनल प्रोटेक्शन है, हमने भी पैनल नहीं लगाई है, इसकी वजह से ये पैनल प्रोटेक्शन बता रहा है। अभी हम डिस्प्ले के साथ कनेक्ट करके बोर्ड को देख लेते हैं, क्या ये पैनल प्रोटेक्शन हट जाता है। अभी हमने प्रोसेसर की रिबॉलिंग सब कुछ कर दिया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने कनेक्शन कर दिया है। चेक कर लेते हैं हमारी इंडिकेटर लाइट के साथ क्या हो रहा है। तो ये अभी रेड इंडिकेटर है। अभी हम पावर ऑन करके देख लेते हैं। ये रिमोट से ऑन करते हैं इसको। ये ग्रीन होके बाद में ब्लिंक करने लगा और ये कितनी बार ब्लिंक कर रहा है चेक कर लेते हैं। 5 बार ब्लिंक कर रहा है ये। 1 2 3 4 5, ठीक है। तो 5 टाइम ब्लिंक में है, तो हम केबल चेक कर लेते हैं, क्या हमारी केबल सही है या नहीं, चेक कर लेते हैं। तो मैं टीवी को ऑफ करता हूं और कंटिन्यूटी में रख के हम केबल की LVDS जो इनपुट पिन है और यहाँ से जो कॉइल्स लगी हुई है इसके साथ का कनेक्शन चेक करेंगे। अगर जो कोई एक भी ओपन मिलता है तो हमें केबल रिप्लेस करनी पड़ेगी। चलिए, तो मैं मल्टीमीटर को मैंने कंटिन्यूटी की रेंज में रखा है और हम अब एक पॉइंट से सभी LVDS कॉइल की जो LVDS कॉइल्स लगी हुई है उसको चेक करते हैं, कोई पे भी कंटिन्यूटी मिल रही है उसकी। तो यहाँ पे किसी पे भी कंटिन्यूटी नहीं है, तो ये केबल ओपन है। तो हम क्या करेंगे, केबल रिप्लेस करके चेक कर लेते हैं। ओके, अब हम चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं केबल लगा लेने के बाद यहाँ पर इंडिकेटर लाइट येलो पोजीशन पे है। दैट मीन्स हमारा ये जो टीवी था जो कि ग्रीन इंडिकेटर ब्लिंकिंग में था, जहाँ से हमने शुरू किया था इसे, और इसमें हमने प्रोसेसर को हीट करने के बाद ये ठीक हो गया था। लेकिन फिर बाद में केबल की प्रॉब्लम की वजह से ये 5 टाइम ब्लिंक कर रहा था, जो कि पैनल प्रोटेक्शन होती है। चलिए, तो अभी हम ऑन करके देख लेते हैं। इतनी खेती हमने की है, इसमें प्रोसेसर की रीफ्लो की है, बोर्ड चालू हो गया है, लेकिन अब क्या पिक्चर बन पाती है कि नहीं। ऑन करके देख लेते हैं क्या होगा। ऑन कर लिया है, लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं बैकलाइट ओके है, लेकिन पिक्चर नहीं बन रही है। तो अगले वीडियो में हम देखेंगे कि पिक्चर किस तरह से हमने इसमें बनाई। उसके लिए हमने क्या किया कि इसमें जो वोल्टेज 3.3 वोल्ट और ये सभी वोल्टेज नहीं बन रहे थे, वो किस तरह से हमने बनाए, वो सब कुछ अगले वीडियो में आपको देखने मिलेगा। अगले वीडियो की नोटिफिकेशन भी आपको चाहिए तो आपको मेरी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना होगा और साथ में नोटिफिकेशन बेल भी ऑन रखना होगा, ताकि जब मैं नए वीडियोस आपके सामने लेके आऊँगा उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगे।
सेकंड पार्ट भी आपको देखने मिल जाएगा, नोटिफिकेशन मिलेगा आपको। नोटिफिकेशन मिलेगा तो वो जो पार्ट है वो भी आप मिस नहीं करोगे, इसलिए नोटिफिकेशन आपको बेल ऑन पे रखना है।